In the last class, what we had learned today about the cerebrum. Cerebrum kya tha? It's the part of your forebrain. Your forebrain consists of three important regions, three important parts. That is, one is your kya kya tha? Yaad hai? Olfactory lobes. The second one is your cerebrum and diencephalon. Pehle hum cerebrum karenge, uske baad diencephalon karenge. Cerebrum. If I draw the structure of a cerebrum like this, ये एक normal सा structure draw किया है, exact ऐसा नहीं दिखता है. But if you remember, in the last class we had learned that in the brain, the area of the brain is divided mainly into two regions. जो भी हमने बात की थी, depending upon the matter which is present, either it's the gray matter or it's the white matter. So if you remember, the gray matter is given by the appearance of the cell bodies. The place where the cell bodies and the dendrites are present, they form the gray matter. And the place where the myelinated axons are present, they form the white matter, because myelin sheath, which is basically white fatty substances, it's responsible for giving the white color. So हमने पढ़ा था कि जो हमारा cerebral cortex होता है, ये बाहर का region, यहाँ पर cell bodies present हैं. बहुत सारा cell body है, it's bundles, बहुत सारे होते हैं, एक cell body नहीं होता है, क्योंकि हमने पढ़ा है कि in the brain there are 100 millions of neurons. If the brains, if the cell body is present at the periphery, that means at the cerebral cortex, so just beneath it, iske just niche, ye sare cell bodies se axons aayenge, ye sare cell bodies se is tarike se axons aayenge. So beneath the cell bodies, beneath the cerebral cortex, there is a region which is made up of a number of millions of medullated nerve, millions of medullated axons, medullated, or kya naam bol sakte hain isko? Myelinated. Yes. Medullated ya fir myelinated axons present hai in the cerebral medulla wala part, and it constitutes the white matter. Itna aapne pichli class mein padha tha. उसके बाद मैंने आपको ये भी बताया था कि व्हाट इज ट्रैक्ट. इफ देयर इज बंडल ऑफ एक्सॉन्स प्रेजेंट इन द सेंट्रल नर्वस सिस्टम, देन इट्स नोन एज ट्रैक्ट. सो व्हाट एल्स यू हैड लर्नड इन द लास्ट क्लास, दैट योर सेरेब्रम इज डिवाइडेड इनटू टू हाफ्स विद द हेल्प ऑफ अ डीप क्लेफ्ट, दैट इज योर राइट एंड लेफ्ट सेरेब्रल हेमिस्फीयर्स. And the two hemispheres are linked to each other. If it's divided like this. Corpus callosum. Yes. So what is this corpus callosum? It's a nerve tract. It's a nerve tract. ये भी एक nerve tract ही होता है जो आपके right और left cerebral hemisphere को join करता है. Now we will learn कि ये जो दो cerebral hemisphere होते हैं, इनके अंदर कैसा division होता है. So let's move to that part. Shall I rub this? Chalo idhar banate hain. Now, look at this very carefully. Now, I'm talking about two cerebral hemispheres. The two cerebral hemispheres are again divided into four different regions. The two cerebral hemispheres are again divided into four different regions. ये four different regions कौन से होते हैं जो आपने अभी तक पढ़ा है? It's the frontal part, parietal part, temporal part, and occipital. So look, किस तरीके से हम इसको divide करते हैं? If नीचे का part हम नहीं draw कर रहे हैं, तो सबसे पहले in both the cerebral hemisphere, these four parts are present in both the cerebral hemisphere. सबसे पहले हमारे पास एक central sulcus होता है, central sulcus,
this central sulcus will divide this cerebral hemisphere into two major parts. One is your frontal and another is your parietal. Clear? And between them, temporal. अभी आ रहे हैं. एक ही सल्कस नहीं है, थ्री डिफरेंट सल्कस प्रेजेंट होते हैं जिसकी वजह से ये डिवीजन दिखता है. तो दिस जो पेराइट जो फ्रंटल और पेराइटल के बीच में प्रेजेंट है, दिस पिंक वाला पार्ट, इसको मैंने बोला ये क्या है, ये सेंट्रल सल्कस है. दिख रहा है ना सबको, दिस इज द सेंट्रल सल्कस. नाउ देयर इज अनदर सल्कस which is present like this, and this is known as lateral sulcus. Lateral sulcus. ये नीचे का पार्ट नहीं दिख रहा क्या? Lateral दिख रहा है ना? Lateral के नीचे मैंने sulcus लिखा है. ये एक lateral sulcus होता है जो divide करता है frontal and temporal. यहाँ क्या आएगा? मैम राइट साइड का नहीं दिख रहा है. राइट साइड का नहीं दिख रहा बच्चा, एक मिनट, अभी दिख रहा है? यस मैम. यस, सो नाउ देयर इज अनदर सल्कस नोन एज लैटरल सल्कस व्हिच डिवाइड्स इट इनटू टू पार्ट्स. इधर तो हमारा फ्रंटल है ही, एंड दिस वन इज योर टेम्पोरल. तो भी यहाँ पर दो पार्ट्स में और डिवाइड हो गया. अब लास्ट क्या बचता है कि पीछे के साइड, इसको अगर मैं रब करके थोड़ा सा और ऐसे करके बनाऊं, तो दैट इज ऑसिपिटल. तो पेराइटल और ऑसिपिटल के बीच में एक और सल्कस आता है, दैट इज योर पेराइटल ऑसिपिटल सल्कस, एंड दिस पार्ट द लास्ट पार्ट इज योर ऑसिपिटल, पीछे का पार्ट. सो बेसिकली फ्रंटल, पेराइटल, टेम्पोरल ऑन द बैक इज योर ऑसिपिटल. हमेशा याद रहेगा कि ऑसिपिटल में कौन सा रीजन होता है. तो ऑसिपिटल इज बेसिकली, जब भी हम आई पढ़ेंगे तो वहां देखेंगे कि जो हमारे ऑप्टिक नर्व्स होते हैं जिसकी वजह से आई जो भी चीज देखता है उसको सिग्नल सेंड करता है, इट्स अ सेंसरी न्यूरॉन, इट एंटर्स थ्रू द ऑसिपिटल. बट जब भी हम हियरिंग की बात करते हैं, हम स्मेल की बात करते हैं, इन ऑल दीज केसेस इट्स ओरिजिन, इनका जो फंक्शनल एरिया होता है वो टेम्पोरल में प्रेजेंट होता है. बट अगर आई की बात करते हैं तो आई का ऑसिपिटल में होता है. इफ यू लुक दिस डायग्राम अगेन, द सर्फेस ऑफ द सेरिब्रम इज नॉट स्मूथ, फ्लैट नहीं होता है, बिल्कुल भी फ्लैट नहीं होता है. इट हैज मेनी अप्स एंड डाउन्स, अपवर्ड मूव भी होता है और डाउनवर्ड भी होता है. दैट मीन्स इट हैज मेनी सल्कस एंड गायरस. तो क्या होता है, ये बिल्कुल आपको स्मूथ नहीं दिखेगा. जब भी आप सुबह सुबह मम्मा वॉलनट खाने के लिए देती है, उसके जो ऐसे उभरे उभरे रास्ते होते हैं, ऐसे बहुत सारी चीजें दिखती है उसके ऊपर, जस्ट वैसे ही हमारा ब्रेन दिखता है. इट हैज मेनी अपवर्ड एज वेल एज डाउनवर्ड डिप्रेशन. तो जो अपवर्ड होता है उसको हम क्या बोलते हैं, अपवर्ड फोल्ड को हम गायरस बोलते हैं, और जो डाउनवर्ड सल्कस डाउनवर्ड होता है उसको हम सल्कस बोलते हैं. तो द होल कंपार्टमेंट, द होल प्रोसेस ऑफ द सेरिब्रम, ये जो पूरा सरफेस है, द होल सरफेस ऑफ द सेरिब्रम इज नॉट फ्लैट, फ्लैट नहीं होता है. इट हैज सेरिब्रम इज नॉट फ्लैट, it has upward fold जिसको हम बोलते हैं gyrus, and downward sulcus. the surface is not smooth, बिल्कुल भी स्मूथ आपको नहीं दिखेगा. एंड इन चीजों के अलावा और क्या चीज है यहाँ पर सेरिब्रम से रिलेटेड जो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो लिसन केयरफुली. इससे रिलेटेड मैं अभी एक इमेज भी शेयर करूंगी ताकि वो पास से दिखेगा तो आपको चीजें अच्छे से समझ में आएंगी.
as they are divided into this four regions, frontal, parietal, occipital, and temporal, basically, functionally, the area of the cerebrum is divided into three major regions. Kya bola maine? Functionally, depending upon the function that they have to perform, the area of the cerebrum is divided into three major regions. So, ye wala part rakh kar do. Chalega? Yes, ma'am. Yes, ma'am. All of you? Excuse me, ma'am. Okay, you can see here actually कि ये जो brain का lateral view है यहाँ पर तुम्हें gyrus और sulcus भी दिख रहा है. Downward और upward बहुत सारे ऐसे depressions होते हैं, upward folds होते हैं, पूरा का पूरा surface smooth नहीं दिखता है. The another question that also comes in your mind कि मैम ऐसा क्यों है, why it's like that. मैं ये diagram भी share कर दूंगी, मैंने इधर बनाया भी है आपको बताने के लिए. Why it has many ups and downs? क्यों है? क्यों ये एक flat surface नहीं है? तो तुमने जिधर भी पढ़ा, for examples, in order to increase the surface area, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा cell bodies हैं, तो उनको store करने के लिए we need space. इसी वजह से ये folds हैं जिनके अंदर बहुत सारे cell bodies, millions of cell bodies जो हैं brain के पास सबसे ज़्यादा neurons हैं, वो रहते हैं. और इसी वजह से ये flat surface नहीं है. अगर flat होता तो ये बहुत कम ऑक्यूपाई कर सकते, इनका स्पेस लिमिटेड हो जाता, बट ये फोल्डेड है तो इनका स्पेस इंक्रीज हो गया है एज कंपेयर, ट्रिमेंडसली इंक्रीज हो गया एज कंपेयर टू द फ्लैट सरफेस. क्लियर है एवरीवन? यस मैम. यस मैम. आई विल शेयर द दैट इमेज आल्सो विद यू, और इसके बाद मैं एक और इमेज शेयर करूंगी. तो एज आई टोल्ड कि डिपेंड अपॉन द फंक्शन your cerebrum ka part is divided into three major regions. Your cerebrum is divided, main aise hi likh rahi hu, yahan par exactly wahan par cheeze nahi hai, but ye diagram bana hua hai isliye main idhar hi likh rahi hu. Three major regions. To three major functions kya karta hai mera cerebrum, kyunki humne padha ki it's the most complex as well as the most important part of the brain. To sabse pehla hai sensory. इसके पास सेंसरी रीजन होता है एज वेल एज इट हैज मोटर, और उसके साथ साथ ही एसोसिएशन. सेंसरी, मोटर एंड एसोसिएशन, डिपेंडिंग अपॉन द फंक्शन द वेरियस रीजंस ऑफ द. मैम व्हाट इज रिटन आफ्टर अपवर्ड फोल्ड? अपवर्ड फोल्ड इज गायरस. आर है बच्चा, एक मिनट, ये आर है, आर यू एस. ठीक है, गायरस एंड सल्कस. नाउ एज आई टोल्ड यू कि डिपेंडिंग अपॉन द फंक्शन आपके सेरिब्रम को हमने थ्री मेजर पार्ट में डिवाइड किया है. वन इज योर सेंसरी, सेकेंड इज योर एसोसिएशन, एंड थर्ड इज योर मोटर. अब इसको बहुत ध्यान से सुनो. सेंसरी पार्ट क्या करता है? इट टेक्स द इंफॉर्मेशन, सेंसरी इंफॉर्मेशन फ्रॉम द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द बॉडी. अभी सेंसरी इंफॉर्मेशन ले तो लिया, अब इसका क्या करेंगे? नाउ दिस इंफॉर्मेशन इज बीइंग सेंड टू द एसोसिएशन पार्ट. एसोसिएशन, एक्चुअली बीच बीच में चैट आते रहते हैं ना, मेरा तो लिंक ही टूटते रहता है. देखो भाई क्या दिख रहा है, दिख रहा है? इतना जूम करोगी तो और कुछ नहीं दिखेगा. आई विल शेयर द पिक ऑफ द बोर्ड. ओके, शेयर कर दूंगी. इट्स गायरस बच्चा, अपवर्ड फोल्ड जो होते हैं उसको गायरस बोलते हैं. लिख लो GYRUS, GYRUS, अपवर्ड फोल्ड इज गायरस, एंड द डाउनवर्ड ग्रूव्स जो होते हैं उसको हम सल्कस बोलते हैं. सल्कस, डाउनवर्ड ग्रूव्स दो पार्ट में डिवाइड होता है, एक अपवर्ड फोल्ड और डाउनवर्ड ग्रूव. अपवर्ड फोल्ड इज नोन एज गायरस एंड द डाउनवर्ड ग्रूव इज नोन एज सल्कस. एस यू एल सी यू एस. नहीं दिख रहा है, बहुत छोटा लिखा है क्या? फिर ये पूरा ये नीचे चला जा रहा है ना. अभी दिख रहा है क्या बच्चा?
Yes, ma'am, clear. Okay. चलो, so association का association part जो है, इसका क्या role है? ये क्यों है यहाँ पर? Association part का काम है, it takes the input, जो भी information आया है sensory neuron के through उसको ले लेता है, उसको analyze करता है on the basis of the past experiences. मैं हमेशा कहती हूँ ना, it opens the various folds. जितने भी स्टोरेज है, क्योंकि एक काम इसका स्टोरेज भी है, जो इन्फॉर्मेशन आया उसको इसने स्टोर भी कर लिया, ताकि आगे कभी वैसे ही सेम सेंसरी न्यूरॉन से इन्फॉर्मेशन आता है तो उसके अगेंस्ट वर्क कर सके, और गिव द कमांड टू द मोटर न्यूरॉन ऑन द बेसिस ऑफ द पास्ट एक्सपीरियंसेस. पास्ट एक्सपीरियंस में जो भी इनकाउंटर हुआ है, हमने उस चीज को देखा है, पढ़ा है, सुना है, उसके बेसिस पे वो सिग्नल्स देता है to the motor area in order to perform the activity, either your muscular activity or your giving command to the glands for hormonal secretion. So basically, ये three major area, three major functional area में divided है your entire region of the cerebrum. Let me share one another image with you, क्योंकि इसी वजह से मैं यहाँ पर image share कर रही हूँ, ताकि सारे बच्चों को अच्छे से वो चीज दिखे. इज इट विजिबल? यस मैम. यस मैम. सबको अच्छे से दिख रहा है ना स्क्रीन पे? नाउ यू कैन सी हियर कि तुम्हारा यहाँ पर एरियाज दिख रहे हैं. पहला तुम्हारा फ्रंटल है, फिर पेराइटल है, पीछे का पार्ट ऑसिपिटल है, और साइड का जो है वो टेम्पोरल है. वो हमने पहले बना दिया, इसलिए यहाँ नहीं बनाया. बट यहाँ पर भी देखो, तुम्हें सेंट्रल सल्कस दिख रहा है, लेटरल सेरिब्रल सल्कस दिख रहा है. ओके, नाउ यू कैन सी दिस पार्ट. मैम ने तुम्हें क्या बताया? अभी जस्ट बताया, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो ऑसिपिटल पार्ट है, दैट इज द पार्ट एट द बैक, सबसे पीछे वाला पार्ट, दैट इज फॉर द विजुअलाइजेशन, आई के ऑप्टिक नर्व्स. तो देखो यहाँ पर कि ऑसिपिटल के पास मैंने नीचे के साइड जो एरिया है उसको विजुअल एरिया लिखा हुआ है. सबको दिख रहा है वो पार्ट? यस और नो? नो मैम. स्क्रबिंग कौन कर रहा है? ये कौन 1-2 क्लास में है भाई? अवान रे, क्या हुआ रे, रे लेडा फिरा फिरा क्या रे, रे हो बैठ रे, मेरे साथ लड़ा रे, मेरे को बहुत क्या मारा रे, क्या रे किससे लड़ रहा, मेरे को दारा लग रहा रे. Who is this? Actually, मैं एंड कर रही हूँ. शादाब रे, शादाब.